हे एवरीबॉडी, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। और गाइस, आज मैं फाइनली आ चुका हूँ डैन 3 में और मैं क्लेम कर लेता हूँ जल्दी। ओके नाइस, मैं फर्स्ट आया हूँ, मेरे लिए बढ़िया बात है। ओके, एक चार्ज मिला है मेरे को, मीडियम, वो भी ओके। हाँ, तो आज हम लोग डैन 3 में आ गए हैं, तो हम लोग लड़ेंगे अपने वॉर्टेक्स भैया से। ओके, तो सबसे पहले मैं आप लोग को एक बात बता देना चाहूँ कि मैंने ये सूट क्यों लिया है और ये वेपन अच्छा चलो सूट पे आता हूँ। ये सूट मैंने इसलिए लिया बिकॉज मेरे को सेंटिनल कोट बहुत अच्छा लगता था। और मेन बात कि ये जो क्राउन ऑफ नाइट है, पता नहीं क्या नाम है इसका, मैंने देखा नहीं। और तो इसमें वो जो रेड रेड से बना हुआ है ना, वो मेरे को अच्छा लगा उसका। और आप लोग को पता ही है मेरे चैनल का नाम क्या है, तो इसलिए मैंने वो ये क्राउन ऑफ, क्या बोलते हैं यार इसको, आप लोग नाम सजेस्ट कर देना। हाँ, तो मैं ये वेपन मैंने क्यों लिया है, बिकॉज मैं इससे रात को खेल रहा था, तो मैंने 1800 का डैमेज दिया है। मतलब समझ रहे हो, कोडल प्रिकल से। भाई साहब, उस समय मेरे को मैं हैरान हो गया था भाई, सीरियसली। भाई मैंने देखा ये क्या है, इतना डैमेज कैसे, ये क्या हो रहा है यार। अच्छा चलो बकवास बंद करते हैं और लड़ते हैं। पहले वॉल्केनो से लड़ेंगे, फिर वॉर्टेक्स से लड़ेंगे, फिर फंगस से लड़ेंगे। गाइस, क्या आपने देखा भाई, मैं बॉट हैकर को सेकंड ला दिया भाई साहब। मैंने 1500 दिया, उसने 1300 दिया। ओ भाई, ओ भाई, चलो वॉर्टेक्स से लड़ते अब।
ओके गाइस, तो हम लोग ने फाइनली वॉर्टेक्स को हरा दिया है और अब बारी है हमारे फंगस भैया की। तो चलो फंगस से लड़ते हैं यार। अब देखो यार, वॉल्केनो को तो हमने एक ही रेड में ख़त्म कर दिया। भाई मेरे को समझ में नहीं आ रहा मैंने उसको सेकंड कैसे कर दिया। लेकिन यार ये फंगस का मैच मेकिंग तो जल्दी होगा नहीं, आप लोग को पता ही है। बिकॉज यार फंगस ये एक ऐसा, क्या बोलो यार, चलो छोड़ो कोई बात नहीं।
गाइस हम लोग ने फंगस की बाजार डाली भाई। भाई मतलब इतना उसको रुलाया मैंने, भाई रो गया होगा वो बेचारा। तो गाइस अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल पे न्यू सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं जल्दी प्यार से नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग गाइस एंड बाय बाय।